प्लेयर्स लगाते हैं काफ़ी सारे राउंड्स यूट्यूब वीडियोज़ के लिए कहाँ से लाए फ़नी साउंड्स। हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल रेड टेक्निकल वर्ल्ड में। दोस्तों, काफ़ी सारे यूट्यूबर्स को जो फ़नी वीडियोज़ बनाते हैं उन्हें फ़नी साउंड्स की ज़रूरत आवश्यकता यूज़ होती है। दोस्तों, काफ़ी सारे यूट्यूबर्स किसी और चीज़ के लिए वीडियो बनाते हैं लेकिन उनमें जोक करते हैं, डायलॉग बोलते हैं, जिनके लिए उन्हें फ़नी साउंड्स चाहिए होते हैं। दोस्तों, मैं आपको ऐसे फ़नी साउंड्स बताऊंगा या फिर ऐसे किस प्रकार आप फ़नी साउंड ले सकते हैं, कहां से ले सकते हैं विदाउट कॉपीराइट। कोई भी कॉपीराइट नहीं आएगा किसी भी वीडियो पर। दोस्तों, उसके लिए आपको करना क्या है कि वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखना है। अगर अच्छे से नहीं देखोगे अच्छे से समझ नहीं पाओगे। आई होप दोस्तों आप अच्छे ही होंगे, अगर नहीं भी होंगे तो मैं क्या कर सकता हूँ, मैं तो अच्छा हूँ। दोस्तों, मेरा नाम राहुल है और करते हैं वीडियो को स्टार्ट। लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को कर दीजिए प्लीज़, ताकि नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। तो चलिए दोस्तों, करते हैं वीडियो को स्टार्ट और देखते हैं किस प्रकार हम जो फ़नी साउंड्स विदाउट कॉपीराइट अपनी वीडियो में यूज़ कर सकते हैं, कहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, करते हैं वीडियो को स्टार्ट। आपको सबसे पहले प्ले स्टोर में आ जाना है। प्ले स्टोर में आने के बाद दोस्तों आपको ऊपर सर्च करना है नाइजीरिया कॉमेडी साउंड इफेक्ट, NIGERIA, नाइजीरिया कॉमेडी साउंड इफेक्ट। ये डालने के बाद दोस्तों आपको जो ऊपर सबसे ऊपर जो ये ऐप दिखाई दे रहा है जिसमें ये इमोजी है, इसको डाउनलोड कर लेना है। दोस्तों देख सकते हैं। दोस्तों, मैं इसको इंस्टॉल कर लेता हूँ। इंस्टॉल होने में थोड़ा टाइम लगेगा। दोस्तों, इसमें आपको काफ़ी सारे साउंड इफेक्ट, फ़नी साउंड इफेक्ट्स मिल जाते हैं। दोस्तों, ये डाउनलोड हो चुका है, जो इंस्टॉलिंग हो रहा है। इंस्टॉलिंग होने के बाद दोस्तों मैं इसको ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद दोस्तों आपको सबसे पहले कुछ ऐसा इंटरफेस दिखाई देगा। इसमें दोस्तों आपको कोई भी साउंड लेना है, उसको प्ले कर लेना है। दोस्तों, इसी प्रकार आप कोई भी साउंड डाउनलोड पर ओके करके डाउनलोड कर सकते हैं। किसी भी साउंड पर आपको कोई भी कॉपीराइट नहीं आएगा। देख सकते हैं दोस्तों, आपको हर प्रकार का साउंड मिल रहा है। दोस्तों, इसी प्रकार आप कोई भी साउंड डाउनलोड कर सकते हैं और अपनी वीडियो में यूज़ कर सकते हैं। कोई भी कॉपीराइट नहीं आएगा। आपको यहाँ पे काफ़ी सारे साउंड्स मिल जाते हैं, देख सकते हैं दोस्तों।